हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने इन्फिनिक्स नोट 10 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है, सबसे पहले मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। इसके लिए फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज आएगा ये वाला, इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, मोबाइल फ़ोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ होकर ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है, हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है फ़ोन को रीस्टार्ट करने से। ठीक है। अब दोस्तों, अगला काम ये करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन का स्टेटस बार ये ओपन करना है। इसमें अगर आपका मोबाइल फ़ोन साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है तो मोबाइल फ़ोन को साइलेंट मोड से हटा के रखना है। और अगर आपके मोबाइल फ़ोन का ब्लूटूथ किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा तो इससे आपके फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है, तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन के ब्लूटूथ को बंद रखना है। ठीक है। और अगर आपके मोबाइल फ़ोन का एयरप्लेन मोड अगर चालू है तो एयरप्लेन मोड को भी आपको बंद करके रखना है। इन तीनों में से कोई भी सेटिंग अगर चालू रह जाती है तो इससे हमारे फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। तो इन तीनों सेटिंग को आपको बंद करके रखना है। इन्हें आपको तब चालू करना है जब आप इनका यूज़ करेंगे, बाकी समय बंद करके रखना है। ठीक है। अगला काम ये करना है, मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। सबसे पहले मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू करना है। इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको नीचे सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको सिस्टम अपडेट पे टैप करना है। इसके अंदर आपको ऑनलाइन अपडेट पे टैप करना है। अब आपको इस पेज में कंटिन्यू पे टैप करना है। आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे टैप करके अपने फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ठीक है। अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर को ना हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है, मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मिट्टी चिपक जाती है जिसके कारण साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो मोबाइल फ़ोन के स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है, ज़्यादा ताकत, दबाव या प्रेशर नहीं लगानी है। नहीं तो स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल्स हैं वो डैमेज हो सकते हैं, फ़ोन का स्पीकर बिल्कुल ही खराब हो सकता है। तो इसलिए आपको ध्यान रखना है, हल्के हाथों से साफ करना है। ठीक है। अब देखिए यहाँ पर आपको अगला काम करना है क्या है, मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी अगर काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट कर देना है। अदरवाइज़ फ़ोन को रीसेट करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। ठीक है। मोबाइल फ़ोन को रीसेट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। इसमें आपको नीचे सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। इससे आपका फ़ोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे मोबाइल फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम पहले करना है, उसके बाद मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज़ करने से आपके मोबाइल फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना क्या है, देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर है ना, अपने मोबाइल फ़ोन के सर्विस सेंटर चले जाना, अपना फ़ोन वहाँ पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी जिसकी वजह से स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आ रही है। क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के ज़रिए बताए हैं। ठीक है।